अच्छा जी, ये हमारे टाइल की रिपेयरिंग का काम चल रहा है। और जैसे अगर पूरा कमरा हमारा लगा हुआ है तो इसमें तकरीबन हमारी 200 के करीब टाइलें लग रही हैं। 4-5 टाइलें बच जाती हैं तो उसका कोई इतना मसला नहीं होता है। तो उसकी रिपेयरिंग का तरीका ये होता है कि आपने पतला नीरू बनाना है। जहाँ पे ज़्यादा आवाज़ कर रहा हो थोड़ा बहुत, तो इस तरह वहाँ नीरू आपने अंदर की तरफ कल्टी करके फिर हथौड़े से उसको ये सेट करना है। जो रबड़ वाला हथौड़ा होता है टाइल के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है, जब ये अंदर इस तरह आप करेंगे तो अच्छे से नीरू अंदर जाके बैठेगा। तो जो आपकी आवाज़ आ रही होगी वो कम हो जाएगी। अगर बहुत ज़्यादा ही कोई आवाज़ कर रहा होता है टाइल, तो उसे फिर निकालना पड़ता है और फिर सेट किया जाता है दोबारा। तो टाइल तो ऑब्वियस सी बात है कि टूट के ही निकलता है। थोड़ी बहुत जो है रिपेयरिंग आती है हल्की फुल्की हर टाइल में, जहाँ भी लगा रहे होते हैं टाइल लगाने का काम जहाँ भी होता है, तो इस तरीके से उसकी रिपेयरिंग की जाती है। तो ये तरीका है, आपके सामने देख सकते हैं। तो आपने स्क्रैपर के थ्रू अच्छे से नीरू को फैलाना है हर जगह, इसके जितने भी जोड़ आ रहे हैं